तो कमेंट कर करके साउंड इफेक्ट कलेक्ट करना छोड़ दो, क्योंकि मैं आज आपको ऐसी वेबसाइट बताने वाला हूँ जहाँ पे आपको कमेंट्स की नहीं साउंड इफेक्ट्स को प्ले करके डाउनलोड करने की जरूरत है। और ऐसे ही साउंड इफेक्ट्स की तुम्हें नीड है जो तुम्हें सबसे अलग बनाए। इस वेबसाइट में वो सारे साउंड इफेक्ट्स हैं जो तुमने आज तक कभी सुने नहीं होंगे और जिसके बारे में तुम्हें अभी तक खबर ही नहीं है। इस वेबसाइट का नाम है myinstant.com, जहाँ पर तुम्हारे लिए हर टाइप का साउंड इफेक्ट्स फ्री में अवेलेबल है। इन सारे बटन पे क्लिक करके सुनते रहो एंड डाउनलोड करो। अब अगली बार किसी क्रिएटर की वीडियो पे कमेंट मत करना। तो सब्सक्राइब कर लेना टेक सेवर को ऐसे इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के लिए।